गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। इंग्लिश में आज हम रिवीजन करेंगे साउंड्स ऑफ वोवल ए की डिक्टेशन। ओके, तो साउंड्स ऑफ वोवल ए की डिक्टेशन मैं बोल रही हूँ आपको, पीछे पीछे आपने राइट करना है। एस ए एम क्या बन गया? सैम। क्या बन गया? सैम। डी ए एम डैम। DAM डैम। CAM कैम। CAM कैम। सी की साउंड होती है क की। ओके, नेक्स्ट है MAD मैड। MAD मैड। SAD सैड। SAD सैड। LAD लैड। LAD लैड। TAG टैग। TAG टैग। WAG वैग। W की साउंड होती है व। WAG वैग। BAG बैग। BAG बैग। CAP कैप। CAP कैप। LAP लैप। LAP लैप। TAP टैप। TAP टैप। TAP टैप। MAT मैट। MAT मैट। HAT हैट। H की साउंड होती है ह। HAT हैट। SAT सैट। SAT सैट। नीचे हम राइट करेंगे इसके पार्ट्स ऑफ द बॉडी। पार्ट्स ऑफ द बॉडी मैंने आपको 6 स्पेलिंग करवाई थी पार्ट्स ऑफ द बॉडी की, वही हम इसमें राइट करेंगे। ओके, फर्स्ट स्पेलिंग क्या थी? HEAD हेड। NOSE नोज। EAR ईयर। LEG लेग। EYE आई। ARM आर्म। ARM आर्म। इसके नीचे आप आर्म की स्पेलिंग राइट करोगे। ओके, ARM आर्म। ARM आर्म। ARM आर्म। इस तरह से आपने ये पेज कंप्लीट करना है। ओके।